वो ये तोता कौन सा होता है, क्या बोलते हैं, पहाड़ी तोता? पहाड़ी तोता अंदर में। हटी रही बस। क्या उम्र क्या होगा इसका? 4 महीने। ये छोटा है। और ये जब काटता बड़ा भयंकर है नहीं? देखिए मुँह तो खाना। अरे गंदा एक्सपीरियंस है इससे। अच्छा जो आपके पास से कोका ये लेके गया था ना कोकाटूल, पता नहीं कैसे मर गया, फीवर आया उसको बहुत, जो मर गया। ये रिंग नेक है ना? हाँ दोनों का दाम है। आइए देखते हैं। इसके यहाँ तो है लगभग। वो देखिए वो वाइट वाला बिल्कुल वैसा हो जाएगा नहीं? इसके यहाँ है ना, उधर से चलिए ना देखते हैं। इधर से देखिए ना दीदी, मुझे लगता है वो जो सबसे लास्ट में है ना, वो देखे होंगे सबसे लास्ट में उधर जो है वॉल पे खड़ा, नहीं ये फर्स्ट सेकंड थर्ड वाला। वो वाला थर्ड नंबर। आपको वही 3 से 4 बार अंदर हर 3 महीने का। यार वो ही नहीं रहता वीडियो। इसके यहाँ भी है, वो देखिए वाइट के बगल में कैसे जोड़ा गया लबड़ 340 का जुड़ा। क्या दीदी ऑलरेडी बहुत है। इसके बाद पूछिए ना लबड़ उड़ जाएगा और कुछ है
नहीं धारिये में रहा मेरा, जब ले जा रहा जब यही बात हो गया है। चलिए जोड़ दीजिए, लेना है तो फिर आइए कुछ शौक जाएगा तो है ना।